अरे ये क्या कर रहा है? 1 2 3 4 हे गाइस, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल दिव्या का आशियाना। और गाइस आज ये ब्लॉग बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि हम आज शूट करने वाले हैं प्रैंक और मैं अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ ही करूँगी। तो आपको धीरे धीरे दिखाते हैं कौन कौन और किस किस के साथ मैं करूँगी। बहुत ही मस्त होने वाला है, लास्ट तक देखना। सो स्टे ट्यून्ड बाय। गाइस देखो, मैंने बॉडी वॉश ले लिया हाथ में थोड़ा सा, पापा के ऊपर करते हैं। अरे मानू तो अभी तैयार हो गई। तो रख दो उधर, तो फोटो तेरे साथ क्यों खींचूं? अरे ग्लास रखो। ये कैसी अच्छी थंबनेल का बेटे रैंडम होता है। थंबनेल का रैंडम अरे ठीक है चाचा देखो। नहीं, रैंडम होता है, रैंडम होता है, रैंडम होता है, रैंडम। तो तुम मुझे बता कि कभी प्रैंक जरूर करेगी यार। फिर हटियो, वो बुला रहा है। कुछ नहीं, हाय करना नॉर्मल में मिलवाऊंगी। तो गाइस ये है बड़ी मम्मी और ये उनके बेटे हैं, ये बड़े भैया निखिल भैया और ये लड़की। शट, ये क्या कर रहा है? ये क्या ये क्या कर रहा है तूने? बॉडी वाटर प्रैंक कर रहे हैं। बहुत सैड समझ प्रैंक कराए। बाल गाड़ी। अच्छा प्रैंक था यार। बॉडी वॉश था, ये कुछ नहीं था। एंजॉय कर रही है यहाँ पे। कोल्ड ड्रिंक मैंने मंगाई थी। हाँ मैं भी लूँगी और ये भी लेगी। गाइस ये बड़ी मम्मी का मसाजर है, मैं इनका ट्राई करके देखती हूँ। पागल है क्या? कर। सही है ना? बढ़िया है। हाँ मैंने तेज कर दिया था। तेज कर। तो हमें लड़ाई नहीं होती कि कौन पहले लेगा कौन। मेरे हाथ में हो रही है सबसे ज्यादा झंझनाहट। फेस का नहीं है। इसके अलावा नहीं मैं यहाँ कर रही थी। इधर मैं चलूंगी भी गाड़ी पे। अभी जा रहा हूँ अभी। बस ज्यादा से देगी। पेप्सी ले लो रखी। एक मिनट बंद कर इसको। हम आज पूरा फैमिली का दिखा रहे हैं, एक बंदा। अच्छा हाँ तो उसके लिए थंबनेल की भी फोटो चाहिए, उसके लिए आए हम। मामा जी से स्टार्ट। माजी साथ में ले लेते हैं। आना अरे मैं कह तो रही हूँ फैमिली। थंबनेल के लिए आ, फिर मैं इंट्रोड्यूस कराऊंगी ना। आ भाई आ। मेरी भी तो करो। चलो गाइस आपको पता ही है, जैसे मैंने पहले ब्लॉग्स में भी दिखाया, ये माजी है हमारी, ये भाई है। आज चुनाव में आए हैं क्या? ये फोटो भाई चला गया। तेरा कैसा आया? बहुत अच्छा। सक्सेसफुल हो गए हैं। और ये ना बॉडी वॉश था भाई। बताइए, दिखाइए भाई भी जा रही हूँ। तो अब हम आपको मिलवाते हैं डैडी से। अब आप आओ, खड़े हो, आपको मिलाती हूँ मैं। आओ इधर आओ ना। एक थंबनेल लेना, फोटो, आप इधर आओ और डैडी इधर। एक फोटो। नाइस। गाइस ये डैडी है और ये मेरी मम्मी है, मेरे बड़े पापा बड़ी मम्मी है। ये आप पहले भी ब्लॉग्स में मिल चुके हो। डैडी एक थंबनेल के लिए फोटो। ले गई इस हाथ से यूं कर रही है। मेरा पहली बार है। हाथ धो के आओ, मुझे तो रियल लग रहा है। डैडी आपकी शर्ट पे भी लग गया। सॉरी, शर्ट पे लगाने का वो नहीं था मेरा। आई भी कह रहा है। अरे क्या कर रहे हैं? उन्होंने तो फटाफट बोल दिया। चाची तो बाहर ही चली गई। अरे यार
वो भी गई ना चीनी का आएगी क्या? चीनी का और वो भी वो आएंगे परसों। गाइस देखो कौन आया। तो अब मैं आपसे मिलवाती हूँ, ये हमारी बुआ के बेटे तुषार भैया। जैसे कि आप सब जानते हैं हाँ ये नीति ड्रामे ही कुछ अलग है, कुछ अलग है, कुछ अलग है। अरे ये क्या कर रहा है? ये क्या कर रहे हो? मेरी नाक में लग गया। इतना घटिया फ्रेंड वैसे आप एक बार वो डरे थे एक्सप्रेशन आपका जूम पे ले लेंगे। कोई बात चलो तू भाई एक्टिंग ही कर लेता। ये गाइस हमारा इतना क्या बोलूं स्मार्ट है भैया ये। तो ये प्रैंक था, यही था कि कुछ ही लोगों के साथ हो पाया क्योंकि हम गए तो सबके साथ करने के लिए थे, लेकिन फिर देखा चाची कनक वगैरह सब वो सब अपने मामा के घर गए हुए थे, जीन दीदी भी बुआ के घर गई हुई थी। तो जो जो लोग मिले हमने उनके ऊपर ट्राई करने को कहा। पहले तो हम माजी पे करने वाले थे, तो लेकिन जब भी आयुष भाई भी आ गए थे और चाचू भी आ गए थे तो हमें फिर आयुष भाई का और माजी का साथ में करना पड़ा था। वैसे हम उनका अलग लेते पर कोई बात नहीं, फिर नहीं तो पता लग जाता, उन्हें थोड़ा सा डाउट हो ही जाता, तो हमने इसलिए उनको साथ में ले लिया। और फिर उसके बाद हम गए थे बड़ी मम्मी के पास और तरुण भाई उनका भाई एक्सप्रेशन वो क्या था रिएक्शन, मेरे मुंह से एक्सप्रेशन निकल गया। तो भाई वो तो हैरान ही रह गए थे सच्ची में, वो तो गए कि सही में कि क्या लग गया, वो हैरान हो गए थे। बड़ी मम्मी डर गई थी, कह रही कि तूने क्या लगाया, तूने क्या लगाया। फिर उसके बाद हमने आदि भाई को बुलाया, वो आए नहीं कि मेरे को शर्म आती है, मेरे को शर्म आती है। मानू जाके अपनी मम्मी को बता दिया कि मम्मी ने प्रैंक कर दिया, तो हमारा सारा प्रैंक तो सारी जगह खुल गया, तो हम क्या ही बताते हैं। और वैसे बैठे पे भी करने वाले थे हम अमन भाई और भाभी के साथ, वो भी घर पे नहीं थे। तो जो जो लोग थे हमने सब पर करा। तो आई होप आप सबको ये ब्लॉग पसंद आया होगा, सो डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर कमेंट एंड सब्सक्राइब टू आवर यूट्यूब चैनल दिव्या का आशियाना। बाय गाइस।